Hello and welcome to Ashish Mallik IAS Academy. Today's topic of our discussion is Russia-India-China Group, RIC Group. We will see why this was in news, what are the significance of this group, and what are the importance of this group. Before moving further, if you want to subscribe on Academy Plus, you can use the referral code AshishMallik10 to avail a 10% discount on the subscription fee. And also, you can follow us on our social media platforms like Telegram and Instagram. This is the time schedule of our latest ongoing series. Subscribe to our channel to get more updates about this series to boost up your UPSC preparation, like PT Pointers for Economy, Hindu Newsletter, Rapid Current Affairs, Editorial Explained, PT Pointers for Polity, UPSC Talks with Ashish Mallik Sir, and much more. Myself, Arnab, faculty for PT Pointers for Economy, PT Pointers for Polity, and the Current Affairs. Now let us begin with our discussion. The Hindu ka headline hai, India to take part in meeting of RIC grouping. Russia, India, China ka jo grouping hai, uske ek meeting hone wala hai, aur India usme part rahega. So what is the context behind this news? India will participate a virtual meeting of Russia, India, China. Russia, India, China, in teen countries ka ek group hai, known as RIC group. इस ग्रुप का एक वर्चुअल मीटिंग होने वाला है ऑन 23rd ऑफ जून एंड इंडिया विल पार्टिसिपेट इन दैट वर्चुअल मीटिंग. और इससे एक ओपनिंग हो सकता है फॉर डी एस्केलेशन ऑफ द टेंशन ऑन एलएसी रीजन. एलएसी रीजन में अभी इंडिया और चाइना का जो भी फेस ऑफ चल रहे हैं, तो वहां पे इस टेंशन को कम करने के लिए एक डिप्लोमेटिक नेगोशिएशंस का ओपनिंग हो सकता है. वहां पे इंडिया और चाइना शायद ये बात को शुरू कर सकते हैं. दे कैन रेज दिस कॉन्फ्लिक्ट इन दैट ग्रुपिंग, इन दैट वर्चुअल मीटिंग. सो दिस कुड बी ओपनिंग ऑफ द डी एस्केलेशन ऑफ टेंशन ऑन एलएसी रीजन. सो इफ वी लुक इन टू द हिस्ट्री, देन आफ्टर द एंड ऑफ द कोल्ड वॉर USSR disintegrate हो गया था and US became the world power. US world power बन गया था, means world then became the unipolar. World पूरा world का जो major power था वो एक unipolar हो गया था, मतलब पूरा power US के पास आ चुका था. और जितने भी foreign policies implement होते थे वो सारे guided by US होते थे. मतलब यूएस गाइड करता था कि फॉरेन पॉलिसीज कैसे होंगे. टू काउंटर दिस यूएस इन्फ्लुएंस इन द फॉरेन पॉलिसी, इस इन्फ्लुएंस को काउंटर करने के लिए रशिया का एक फॉरेन मिनिस्टर था नोन एज इवगेनी प्रिमाकोव. इन द ईयर 1998 उन्होंने यह प्रपोज किया कि इंडिया और चाइना को और रशिया को एक साथ एक ग्रुप बनाना है. India and Russia were traditional friends. India non-alignment movement follow करता था, किसी के ऊपर align नहीं था, ना तो US के साथ, ना तो USSR के साथ, ना तो Russia के साथ, ना ही China के साथ. India का stance है non-alignment movement. और China communist था. Russia is a socialist country. Means Russia और China का ideologies कुछ हद तक मिलते थे और इंडिया नॉन अलाइनमेंट फॉलो करता था. तो इन तीनों कंट्रीज का एक ग्रुपिंग बनाया गया आरआईसी टू काउंटर दिस इन्फ्लुएंस ऑफ यूएस ओवर द फॉरेन पॉलिसी. द ग्रुप वाज फाउंडेड ऑन द बेसिस ऑफ एंडिंग इट्स सुपरवियंट फॉरेन पॉलिसी गाइडेड बाय द यूएस एंड रिन्यूइंग ओल्ड टाइज विद इंडिया एंड फॉस्टरिंग द न्यूली डिस्कवर्ड फ्रेंडशिप विद चाइना. रशिया और इंडिया का 1970s से 60s और 70s से फ्रेंडशिप अच्छा है. तो इंडिया के साथ जो पुराना टाई है उसको रिन्यू करने और चाइना के साथ अपना नया फ्रेंडशिप डेवलप करने के लिए ये ग्रुप तैयार किया गया था बाय रशियन फॉरेन मिनिस्टर इवगेनी प्रिमाकोव इन 1998. सो दिस इज ऑल अबाउट दिस रशिया इंडिया चाइना. The main objective to counter the
unipolarity of US. So what are the significance of this group? Is group ka significance kya hai? Russia, India aur China. Tino hi kafi bada state hai, kafi bada country hai in terms of landmass. So in tino countries ka jo landmass hai unka agar sum nikala jaye, that will be 19% of the global landmass. Means this group covers over 19% of the global landmass. और ये तीन कंट्रीज का जो जीडीपी है, जो टोटल जीडीपी है, उसको अगर मिलाया जाए, then that will be 33% of the global जीडीपी. अगर पूरा ग्लोब का जीडीपी 100 रुपए है, तो इन तीनों कंट्रीज का अगर प्लस किया जाए जीडीपी, then ये तीनों कंट्रीज कंट्रीब्यूट करते हैं 33 रुपीज. 19% of the landmass and contribute to over 33% of the global GDP. 33% ये तीनों कंट्री से मिलाकर आते हैं. And if you see from the security perspective, then all these countries, all the three countries are the nuclear power. तीनों ही nuclear power है. Russia भी nuclear power है, India भी nuclear power है, China भी nuclear power है. And China and Russia are the permanent members of UNSC, United Nations Security Council. इंडिया भी चाहता है बनना परमानेंट मेंबर, लेकिन फिलहाल अभी इंडिया तो कोशिश कर रहा है. इंडिया एस्पायर्स टू बी वन ऑफ देम, बट एट प्रेजेंट रशिया एंड चाइना आर द परमानेंट मेंबर्स टू द यूएनएससी. एंड ऑल्सो इफ दिस ट्रायो ग्रुप रशिया इंडिया एंड चाइना आरआईसी ग्रुप वर्क्स प्रॉपरली, अगर इसे सही तरीके से ये काम करते हैं, देन वर्ल्ड का जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है उसको चेंज करने में, उसको नया स्ट्रक्चर तैयार करने में ये ग्रुप काफी हद तक हेल्प कर सकता है, काफी हद तक कंट्रीब्यूट कर सकता है. आफ्टर कोविड-19 पैंडेमिक, पोस्ट कोविड-19 एरा, वर्ल्ड का इकोनॉमिक स्ट्रक्चर चेंज होने वाला है. तो इसमें क्या क्या चेंजेस आएंगे, किस तरह से नया इकोनॉमिक स्ट्रक्चर तैयार किए जाएंगे, इसमें कंट्रीब्यूट कर सकता है ये ग्रुप. इस ग्रुप का मेजर रोल रह सकता है अगर ये सही तरीके से काम करेंगे तो. एंड ऑल्सो दिस विल हेल्प to work together on disaster relief and humanitarian assistance. Jitne bhi humanitarian assistance or disaster relief related issues aayenge, ye tino countries ek saath milkar kaam karenge, ek saath collaborate karenge aur is sectors pe, in issues pe kaam kar sakte hain. So these are the significance of this RIC group. 19% of the global landmass inke paas hai, 33% of the global GDP ye contribute karte hain, tino hi nuclear power hai, unme se do यूएनएससी का परमानेंट मेंबर है, इंडिया बनने का कोशिश कर रहा है, और फिर अभी पोस्ट कोविड-19 जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर तैयार होगा उसमें ये कई हद तक कंट्रीब्यूट कर सकते हैं. और अगर कोई डिजास्टर रिलीफ या फिर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस के कुछ इश्यूज आते हैं तो तीनों कोलैबोरेट करके उन पे काम कर सकते हैं. सो दिस इज द मेन सिग्निफिकेंस ऑफ दिस ग्रुप. मीन्स दिस ग्रुप कैन प्ले अ मेजर रोल इन द न्यू वर्ल्ड, न्यू एज वर्ल्ड. So we have seen the significance of this group, but this group has some importance in the multilateral field. जो SCO है, जो Shanghai Cooperation Organization है, उसका core है this RIC. RIC is the core. RIC forms the core of this Shanghai Cooperation Organization, this SCO. साथ ही साथ अभी China का जो expansionary policy on maritime as well as the continental sphere, उसको counter करने के लिए कहीं ना कहीं India को अपना आवाज उठाना है. तो India will get a proper field जहां पे Russia का भी support होगा. तो अगर China का जो expansionary policy है उसको रोकने के लिए ये group कुछ हद तक काम कर सकता है, कुछ हद तक help कर सकता है. जो अभी LSE में tension हो रहा है उसको resolve करने के लिए ये RIC शायद कुछ मदद कर सकता हो. चाइना का जो क्लेम है ऑन द साउथ चाइना सी और जो बॉर्डर वन बेल्ट वन रोड प्रोजेक्ट चाइना ने शुरू किया है, वो कहीं ना कहीं इंडिया का सोवरेनिटी को हैम्पर कर रहा हो, उस इश्यूज में शायद ये प्लेटफॉर्म इंडिया को मिल सकता है कि वो चाइना के अगेंस्ट कुछ बोल पाए, चाइना के खिलाफ वो कुछ आवाज उठा पाए. सो दिस आर द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस RIC ग्रुप. सो दिस इज ऑल अबाउट this RIC, Russia India China grouping.
I hope you liked the lecture. Don't forget to subscribe the channel, like the video, and share the video. Thank you. Jai Hind.